से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय सब संतन की जय। जय जय श्रोता भगवान की जय। हे प्रभु, अनजान छी अज्ञान छी प्रभु, किछ नहीं जाने छी, क्षमा चाहे छी प्रभु, गलती के क्षमा करियो प्रभु। अनजान छी अज्ञान छी, किछ नहीं जाने छी, सब गलती के क्षमा करियो। आज बाल कांड में कवि की लघुता का वर्णन। निज कवित के ही लागननी का, असरस हो अथवा अति फीका। जे पर भनति सुनत हर साई, अते बर पुरुष बहुत जग नाई। क्या कह रहे हैं? अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, अर्थात सबको अच्छी लगती है। वह चाहे सरस हो या अत्यंत फीकी ही क्यों न हो, परंतु जो व्यक्ति दूसरों की कविता को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे व्यक्ति संसार में कम है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। जग बहु नर नर सरस सरिसम भाई, अजय निज बाढ़ बढ़ही जल पाई। सजन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूरी विधु बाढ़ही जोई। इस संसार में तालाबों और नदियों के समान ये मनुष्य अधिक है, जो जल मिलने से अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति में प्रसन्न होते हैं। पुण्यात्मा सज्जन तो गिनती में थोड़े ही हैं, जो समुद्र के समान चंद्रमा को देखकर बढ़ते, अर्थात दूसरों का उत्कर्ष देखकर प्रसन्न होते हैं। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। दोहा। भाग छोट अभिलाष बर, करऊं एक विश्वास। अपेहि सुख सुनि सजन सुजन सब, खल कर यही उपहास। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय सब संतन की जय। मेरा भाग्य बहुत छोटा है और अभिलाषा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक बात का विश्वास है कि सभी सज्जन इसको सुनकर सुख प्राप्त करेंगे और दुष्ट जन उपहास करेंगे। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। खल परिहास हो ये हित मोरा, अकाग कहि कल कंठ कठोरा। हसहि बक दादूर चतकाही, हसहि मलिन खल विमल बतकाही। दुष्टों द्वारा मेरा उपहास उड़ाने से मेरी भलाई ही होगी, क्योंकि मधुर कंठ वाले कोयल को कौवे तो कठोर कंठ वाली ही कहा करते हैं। जैसे बगुला पर और मेढक पपीहे पर हंसते हैं, इसी प्रकार मलिन बुद्धि वाले दुष्टजन निर्मल वचनों पर हंसते हैं। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। कवित रसिक ना राम पद नेहू, अतिन कहूँ सुख सुखद हास रस एहू। भाषा भनित मोरि मति मोरी, हंसिबे जोग हंसे नहीं खोरी। जो मनुष्य ना तो कविता के रसिक हैं और न उनका
श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता हास्य रस युक्त होकर सुख देगी। एक तो यह भाषा की रचना है, एक तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इस कारण यह हंसने योग्य है, इसके हंसने में कोई दोष नहीं है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। प्रभु पद प्रीत न सूझहिनी की, अति नहीं कथा सुनि लागहि फीकी। हरिपद रतिमति न कुतर की, अति न कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन मनुष्यों का न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न उनकी समझ अच्छी है, ऐसे मनुष्यों को यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिन मनुष्यों की भगवान विष्णु और भगवान शिव के चरणों में प्रीत है और जिनकी बुद्धि कुतिर्ग नहीं है, उन्हें श्री राम जी की कथा सुनने में मन लगेगा। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। राम भगति भूसति जी जानी, सुनियहि सुजन सराय सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। श्री रामचंद्र जी की भक्ति में लीन श्रेष्ठ जन सुंदर वाणी से सराहना करते हुए इसको सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ न वाणी से ही चतुर हूँ, मैं सब कलाओं और विद्याओं से रहित हूँ। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। आकर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। कवित विवेक एक नहीं मोरे, असत्य कहूँ लिखि कारद कोरे। सत्य कहूँ लिखि कागद कोरे। अनेक प्रकारों के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार के छंद, रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के गुण दोष अनेक प्रकार के हैं। इसमें से मैं काक संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, मैं सत्य कहता हूँ। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। प्रभु गलती क्षमा करिए, अनजान है, ज्ञान है, प्रभु कुछ नहीं जानते। भनति मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण असो विचार सुनियहि सुमति। जिनके विमल विवेक श्यावर रामचंद्र की जय। मेरी कविता, तुलसीदास जी कहते हैं, मेरी कविता में एक भी गुण नहीं है। इसमें केवल एक गुण है जो संसार में प्रसिद्ध है। उसे विचार कर इसको वे ही सज्जन सुनेंगे जिनके हृदय में निर्मल ज्ञान है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जहि जपत पुरारी। इसमें केवल श्री राम का उदार नाम है,
जो अत्यंत पवित्र है और वेदों का सार है, कल्याणकारी है और अमंगलों को हरने वाला है। इसको शिव पार्वती सदा जपते रहते हैं। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। मंगल भवन मंगलहारी उमा सहित जही जपत पुरारी। भनित विचित्र सुख विकृतु जाऊ राम नाम बिनु सोह न सोऊ। विधो विधु बदिनी सब भांति सवारी असोह न बसन बिना बर नारी। अच्छे कवि द्वारा रची हुई अनूठी कविता भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जिस प्रकार सामान मुख वाली सब तरह से सजी हुई सुंदर स्त्रियों को स्त्री वस्त्रों के बिना शोभा नहीं देती। स्त्री कितनी भी सजी हो लेकिन बिना वस्त्रों का शोभा नहीं देती है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। सब गुण रहित कुकविकृत बानी राम नाम जस अंकित जानी। सादर काहे सुनहि बधुताही मधुकर सरिस शांत गुण ग्राही। इसके विपरीत सब गुणों से रहित अज्ञानी कवि की रचना को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान मनुष्य इसे आदर पूर्वक बाँचते हैं और सुनते हैं। बुद्धिमान मनुष्य इसे आदर पूर्वक बाँचते और सुनते हैं, क्योंकि संत व्यक्ति भोरे की तरह गुणों के ग्राहक होते हैं। संत व्यक्ति क्या होते हैं? भोरों के तरह गुणों के ग्राहक होते हैं। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। यद्यपि कबीत रस एक नाही राम प्रताप प्रगट एहि माही। सोई भरोस मोरे मन आवा केहि न सुसंग बरपनु पावा। यद्यपि इस रचना में कविता का एक भी गुण नहीं है, फिर भी इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मुझे यही भरोसा है कि अच्छे संग साथ से बरपन मिलता है। घूमऊ तजई सहज करुआई अगुर प्रसंग सुगंध बसाई। अगरु प्रसंग सुगंध बसाई। अभनित भेदस वस्तु भली बरनी राम कथा जग मंगल करनी। क्या करें? धुआं भी अगरबत्ती के साथ सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता तो भद्दी है, परंतु इसमें संसार का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है, जो संसार में मंगलकारी है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय सब संतन की जय। जय जय श्रोता भगवान की जय। गलती क्षमा करें, अनजान है, अज्ञान है, कुछ नहीं जानते। छंद। मंगल करनी कलिमल हरनी तुलसी कथा रघुनाथ की। गति क्रूर कविता सरित की जो सरित पावन पाव की। प्रभु सुजस संगति भनित भली हो यही सुजन मन भावनी। भव अंग भूति मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी। गोस्वामी तुलसीदास जी बताते हैं कि श्री रघुनाथ जी की इस कथा
रघुनाथ जी की कथा कल्याणकारी और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी क्षुद्र कविता रूपी नदी की गति पवित्र जल वाली गंगा नदी की गति की भांति तिरछी है, परंतु भगवान राम जी की कृपा से कविता भी सुंदर और तथा सद्पुरुषों के मन को प्रसन्न करने वाली बन जाएगी। जिस प्रकार श्मशान की चिता, क्या, जिस प्रकार श्मशान की चिता की अपवित्र राख भगवान शिव के शरीर पर लगने से पवित्र हो जाती है तथा सुहावनी लगने लगती है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। प्रिय लागहि अति सबहि मम बनित राम जस संग, अदारु विचारु की करई को बंदिय मलय प्रसंग, सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय, जय जय सब संतन की जय। हे प्रभु गलती क्षमा करी, अनजान अज्ञान किच्छ न जाने जी, प्रभु गलती क्षमा करी। श्री रामचंद्र जी की कृति के साथ होने से मेरी कविता भी सब मनुष्यों को अति प्रिय लगेगी। मलय पर्वत का संग पाकर काष्ठ की भी बंदनीय हो जाता है, काष्ठ भी बंदनीय हो जाता है। इसके साथ कोई भी काष्ठ की तुच्छता पर विचार नहीं करता। दोहा, श्याम सुरभिपै बिसद अति, गुणद करहि सब पान, अगिरा ग्राम में सिय राम जस, गावहि सुनहि सुजान, सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय, जय जय सब संतन की जय। प्रभु क्षमा प्रार्थी। श्याम गाय काली होने पर भी उसका दूध सफेद, स्वच्छ और बहुत गुणकारी होता है। श्याम गाय काली होने पर भी उसका दूध सफेद, स्वच्छ और बहुत गुणकारी होता है। यही समझकर सब मनुष्य उसका दूध पीते हैं। इसी तरह मेरी कविता गंवारू भाषा में होने पर भी सीताराम जी के यश के बुद्धिमान लोग बड़े मन से गाते और सुनते हैं। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। मणिमाणिक मुक्ता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोहन तैसी, नृप किरट तरुणी तनु पाई, अल्लाह सकल शोभा अधिकाई। मणि, माणिक और मोती की सुंदर छवि सर्प, पहाड़ एवं हाथी के मस्तक पर ही होती है, बल्कि उसकी सुंदरता राजा के मुकुट एवं नवयुवती के शरीर के गहनों पर अधिक नहीं अधिक होती है। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र की जय। पवन सुत